बंगोपसागर सृष्टि है लघुचाप। बंगोपसागर एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती है। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। बंगोपसागर सृष्टि है लघुचाप। घूर्णिबलय घनीभूत एक लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होती है। आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर सूचना दी जाएगी। आसंताकाली सुधा लघुचाप क्षेत्रटी अवपातरे परिणत होबार संभावना रही। यापर अधिक घनीभूत हो बात्यार रूप नहीं पारे। समुद्र अशांत रहिबा संभावना थिबारु मत्स्यजीवी को समुद्र मध्यकु जिबाकु बारण करा जायछि। तेबे संभाव्य बात्या नहीं एपर्यंत ओडिशा पई कोनोसी पूर्वानुमान बा सतर्क सूचना जारी करा जाय नाही बोली आईएमडी डीजी मृत्युंजय महापात्र पूर्वरु स्पष्ट करिसेंति। ब्यूरो रिपोर्ट, जागृति लाइव मीडिया।